हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एक सिरप के बारे में। उसका नाम है ब्रोकअप टी सिरप। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आती है, अगर आपको सांस लेने में परेशानी आती है, या आपका बलगम सूख गया है, या आपको बहुत ज़्यादा गीली खांसी आ रही है, या आपको सर्दी हो रही है, बार बार आपको छींक आ रहा है, या आपको ये सब हो रहा है, तो ये ब्रोकअप टी सिरप जो होता है बहुत ही अच्छा सिरप होता है ये। अगर आप इसको लेते हैं तो आपको आराम जल्द से जल्द पहुंचेगा। आप इसको आराम से ले सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो है, लेकिन अगर 12 वर्ष का बच्चा है तो उसको समझ के देना है आपको। ठीक, उसका डोज अलग होगा। आपको दिन में केवल इसको 2 बार पीना है। आप अधिक मात्रा में इसको ना लें तो आपको नुकसान कर सकता है। अगर आपको वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को आप लाइक करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए। तो आज के लिए बस इतना है। थैंक यू दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।